टेंशन मत कर, मैं इसके लिए घर बनाता हूँ। अब देखना मैं इस लकड़ी की मदद से कितना शानदार घर बनाऊंगा छोटे से जीव के लिए। छोटे से जीव को बाहर नहीं छोड़ना चाहिए था दीदी को, क्योंकि बाहर वो रहेगा तो उसे कोई जानवर खा जाएगा। पर मैं देखना उसके लिए कितना शानदार घर बनाता हूँ। गुड़िया भी ये देख के खुश हो जाएगी। हाँ ये सही रहेगा। अब इस पे कलर भी कर देता हूँ जिससे ये और अच्छा लगेगा। भैया हमारा चैनल काफी ज्यादा डाउन हो चुका है, फिर भी लोग वीडियो को लाइक नहीं करते, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। कर लीजिए आप लोग, शायद इन्हें पसंद नहीं आया होगा। शायद। ये देखो गुड़िया मैंने क्या बनाया उस छोटे से जीव के लिए। इसके अंदर